द इफिशियंसी ऑफ एन आइडियल हीट इंजिन वर्किंग बिटवीन द फ्रीजिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज, तो देखो कितना होता है इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन इज 1 माइनस T2/T1। अभी T2 जो है सिंक का टेम्परेचर है, मतलब लोअर टेम्परेचर, T1 इज द सोर्स टेम्परेचर मीन्स हाइयर टेम्परेचर। तो 1 माइनस ये T2 जो रहेगा फ्रीजिंग पॉइंट का टेम्परेचर, आइस का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है 0 डिग्री सेल्सियस, तो 273 प्लस 0 डिवाइडेड बाय 273 प्लस बॉइलिंग कितना है 100, तो यह आ जाएगा 1 माइनस 273/373 विच इज़ इक्वल टू क्या आएगा 100 डिवाइड बाई 373। तो 100 डिवाइडेड बाई 373 इज 0.268 मीन्स अगर ये परसेंट में देखा जाए तो 26.8% आएगा। ऑप्शन ए इज अ करेक्ट वन, राइट।